आयुर्वेदिक उपचार में आपका स्वागत है दोस्तों। आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें, क्योंकि हमारे चैनल में हर प्रकार के रोग का इलाज आयुर्वेदिक दवाओं और नुस्खों द्वारा बताया जाता है, जो कि वैद्य और हकीमों द्वारा बताए गए तरीकों पर आधारित होता है। तो दोस्तों, सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हमारे नए वीडियो आपको मिलते रहे। नमस्कार दोस्तों, आज आपको हम बताएंगे आयुर्वेदिक औषधि मरीच्यादि वटी के बारे में। तो सबसे पहले हम जानते हैं इसके लाभ के बारे में। इसके लाभ की बात करें तो खांसी के लिए मरीच्यादि वटी बहुत प्रसिद्ध दवा है। इससे सब तरह की खांसी दूर होती है एवं स्वर भंग, गले की खराबी, सर्दी, जुकाम, खांसी आदि में फायदा पहुंचाती है। कफ वृद्धि के कारण कभी कभी गले में दर्द होने लगता है अथवा गलसुंडिका बढ़ जाती है, जिसे अंग्रेजी में टॉन्सिल कहते हैं। इसके बढ़ जाने से खाना पीना कठिन हो जाता है, गले में इतना दर्द बढ़ जाता है कि पानी तक नहीं पिया जाता है। साथ ही गले के भीतर सूजन हो जाती है, श्वास नली कफ से भरी हुई होती है, कभी कभी बुखार भी हो जाता है। ऐसी दशा में इस मरीच्यादि वटी को गर्म जल के साथ देना अति लाभकारी होगा। तो दोस्तों, जानते हैं इसके घटक के बारे में। इसके घटक की बात करें तो काली मिर्च, पीपल, यछवार, अनार, गुड़ इत्यादि का मिश्रण है। इसके सेवन विधि की बात करें तो एक एक गोली हर 2 घंटे के अंतराल के बीच में मुंह में रख के चूसे। इससे बहुत ही जल्दी फायदा मिलेगा। दोस्तों, जानकारी अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करना भूलें। धन्यवाद।